हेलो, गुड मॉर्निंग दोस्तों। आज हम देखेंगे बिहार पुलिस और बिहार दरोगा के लिए कुछ जीएस। पहला नंबर क्वेश्चन, हिंदी हिंदू हिंदू हिंदुस्तान का नारा किसने दिया था? ऑप्शन नंबर ए भारतेंदु हरिश्चंद्र, बी केशव चंद्र सेन, सी दयानंद सरस्वती, डी इनमें से कोई नहीं। इसका आंसर क्या होगा? ए भारतेंदु हरिश्चंद्र। सेकेंड नंबर क्वेश्चन, मेरा वतन पुस्तक के लेखक कौन है? ऑप्शन ए भीष्म सहनी, बी विष्णु प्रभाकर, सी महादेव वर्मा, डी सुखवंत सिंह। इसका आंसर क्या होगा? बी विष्णु प्रभाकर। नेपाल के क्वेश्चन नंबर 3, नेपाल के प्रथम राष्ट्रपति कौन बने? ऑप्शन ए सुशील कोइराला, रामवरण यादव, विद्या देवी भंडारी, और डी में इनमें से कोई नहीं। इसका आंसर क्या होगा? रामवरण यादव। नेपाल के प्रथम राष्ट्रपति रामवरण यादव। क्वेश्चन नंबर 4, भारत में ट्रेजरी बिल सर्वप्रथम कब निर्गत की गई थी? ऑप्शन 1975, 1917, 1933, 1948। इसका आंसर क्या होगा? 1917 में प्रथम ट्रेजरी बिल निर्गत की गई थी। क्वेश्चन नंबर 5, जिन्ना ने किस तिथि को मुक्ति दिवस मनाने का आदेश मुसलमानों को दिया? ऑप्शन ए 22 दिसंबर 1939, 16 जनवरी 1949, 20 अक्टूबर 1939, 3 फरवरी 1948। इसका आंसर क्या होगा? 5 का ए 22 दिसंबर 1939 को जिन्ना ने मुस्लिम लीग को मुक्ति दिवस मनाने की आदेश दिया। 6 नंबर क्वेश्चन, मयूराक्षी शहर कहाँ है? ऑप्शन ए पश्चिम बंगाल, बी उत्तराखंड, सी असम, डी उड़ीसा। इसका आंसर क्या होगा? पश्चिम बंगाल। मयूराक्षी शहर कहाँ है? पश्चिम बंगाल में। किशन गंगा किस नदी की सहायक नदी है? ऑप्शन ए झेलम नदी, बी कृष्णा, सी कावेरी, डी गोदावरी। 7 का क्या होगा आंसर? झेलम नदी। किशन गंगा किस नदी की सहायक नदी है? झेलम नदी की। ए इसका आंसर क्या होगा? ए। भारत में राजनीतिक दलों का कौन मान्यता देता है? भारत में राजनीतिक दलों को मान्यता कौन देता है? ए मुख्य न्यायाधीश, बी निर्वाचन आयोग, सी मुख्य चुनाव आयुक्त, डी इनमें से कोई नहीं। 8 का आंसर क्या होगा? 8 का आंसर होगा निर्वाचन आयोग। भारत में राजनीतिक दलों का कौन मान्यता देता है? निर्वाचन आयोग। 8 का बी आंसर। 9 नंबर क्वेश्चन, पाकिस्तान के समुद्री तट का भौगोलिक नाम क्या है? पाकिस्तान के समुद्र तट का भौगोलिक नाम क्या है? ए मालाबार तट, बी कोरोमंडल तट, सी मकरान तट, इनमें से कोई नहीं। डी 9 का आंसर क्या होगा? 9 के सी मकरान तट। पाकिस्तान के समुद्र तट का भौगोलिक नाम क्या है? सी मकरान तट। शून्य आधारित बजटिंग सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है? आंसर ऑप्शन ए राजीव गांधी, बी पीटर पायर, सी क्रिस जेम्स, डी ओसबान स्मिथ। 10 का आंसर क्या होगा? पीटर पायर। शून्य आधारित बजटिंग सिद्धांत का प्रतिपादक आंसर कौन है? बी पीटर पायर। 11 नंबर, सीमेंट की खोज किसने की थी? ऑप्शन ए जोसेफ आस्पिडीन, बी जोसेफ लिस्टर, सी कॉर्नबर्ग, डी हेनरी टूमेन। इसका आंसर क्या होगा? 11 का ए जोसेफ आस्पिडीन। 12 नंबर क्या है? बक्सा बाग परियोजना किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन ए बिहार, बी झारखंड, सी उड़ीसा, डी पश्चिम बंगाल। 12 का आंसर क्या होगा? 12 का डी पश्चिम बंगाल। 13 नंबर, दही में खट्टापन किस एसिड के कारण होता है? दही में खट्टापन किस एसिड के कारण होता है? ऑप्शन ए साइट्रिक एसिड, बी नाइट्रिक एसिड, सी लैक्टिक एसिड, डी इनमें से कोई नहीं। 13 का आंसर क्या होगा? 13 का आंसर होगा सी लैक्टिक एसिड। नेक्स्ट क्वेश्चन, 14 नंबर, संसार में सबसे तेज बढ़ने वाला पौधा कौन सा है? शीशम, ए शीशम, बी बरगद, सी पीपल, डी बांस। 14 का आंसर क्या होगा? बांस। डी ऑप्शन डी आंसर होगा 14 का। 15, कानून निर्माण हेतु प्रस्तावित विधेयक के कितने वाचन होते हैं?
ऑप्शन ए 1, बी 2, सी 3, डी 4। 15 क्या होगा? सी 3। इसके आंसर 15 का आंसर क्या होगा? 3। प्राक्कलन समिति के सदस्य किससे चुने जाते हैं? ए केवल लोकसभा, बी केवल राज्यसभा, सी केवल विधानसभा, इनमें से कोई नहीं। सी 16 का आंसर क्या होगा? ए केवल लोकसभा। प्राक्कलन समिति के सदस्य चुने जाते हैं केवल लोकसभा से। ऑस्कर जीतने वाला पहला ब्लैक कलाकार कौन था? ऑस्कर जीतने वाला पहला ब्लैक कलाकार कौन था? ए जोसेफ ट्रेगनर, बी सिडनी पोर्टियर, सी लुइस बर्गर, डी इनमें से कोई नहीं। 17 का आंसर क्या होगा? सिडनी पोर्टियर, बी। 17 का आंसर बी। भारत में पहला इस्लामिक बैंक कहाँ स्थापित किया गया था? भारत में पहला इस्लामिक बैंक कहाँ स्थापित किया गया था? ऑप्शन ए कोची, बी देहरादून, सी दार्जिलिंग, बी डी मालदा। 18 का आंसर क्या होगा? 18 का ए कोची में पहला इस्लामिक बैंक कहाँ पे खोला गया था? कोची, ए आंसर। विश्व में रेशम का प्रचलन सर्वप्रथम किस देश में हुआ? विश्व में रेशम का प्रचलन सर्वप्रथम किस देश में हुआ? ए जापान, बी चीन, सी भारत, डी अमेरिका। 19 का आंसर बी चीन में। रोजगार गारंटी योजना को सर्वप्रथम कहाँ प्रारंभ किया गया? रोजगार गारंटी योजना को सर्वप्रथम कहाँ प्रारंभ किया गया? ए हरियाणा, बी केरल, सी राजस्थान, डी महाराष्ट्र। 20 का आंसर क्या होगा? डी महाराष्ट्र। रोजगार गारंटी योजना को सर्वप्रथम कहाँ स्थापित किया गया? 20 का क्या आंसर होगा? 20 का डी महाराष्ट्र। 21 का आंसर 21 का क्वेश्चन, अशोक के किस शिलालेख में कलिंग युद्ध का वर्णन है? ए 7वां, बी 11वां, सी 12वां, डी 13वां। 21 का आंसर क्या होगा? डी 13वां। अशोक के किस शिलालेख में कलिंग युद्ध का वर्णन है? 13वां। 22 नंबर क्वेश्चन, 40 गुलामों के दल का विनाश किसने किया था? 40 गुलामों के दल का विनाश किसने किया था? 22 का ऑप्शन ए इल्तुतमिश, बी बलबन, सी मोहम्मद गजनवी, डी इनमें से कोई नहीं। 22 का आंसर क्या होगा? बी बलबन। 40 गुलामों के दल का विनाश किसने किया था? बलबन ने। अकबर का शिक्षक कौन था? अकबर का शिक्षक कौन था? ए मीर बक्की, बी मीर मोहम्मद अली, सी मीर अब्दुल लतीफ़, डी मीर मोहम्मद कासिम। 23 का आंसर क्या होगा? सी मीर अब्दुल लतीफ़। अकबर के शिक्षक कौन है? मीर अब्दुल लतीफ़। आंसर सी आंसर। वितरक न्यायालय की संकल्पना सबसे पहले किसने की? वितरक न्यायालय की संकल्पना सबसे पहले किसने की? 24 का ऑप्शन ए अरस्तु, बी प्लूटो, सी नागार्जुन, डी इनमें से कोई नहीं। 24 का आंसर क्या होगा? अरस्तु, ए आंसर 24। 25 प्रसिद्ध चार धाम यात्रा किस राज्य से संबंधित है? चार धाम यात्रा किस राज्य से संबंधित है? ऑप्शन ए उत्तर प्रदेश, बी बिहार, सी उत्तराखंड, डी कर्नाटका। 25 के सी क्या होगा आंसर? सी उत्तराखंड। 26 बिना अपील, बिना वकील तथा बिना दलील का कानून किसे कहा गया था? 26 बिना अपील, बिना वकील तथा बिना दलील का कानून किसे कहा गया था? 26 का ऑप्शन ए रॉलेट एक्ट, बी पिट्स एक्ट, सी सरदा एक्ट, डी इनमें से कोई नहीं। क्या होगा 26 का आंसर? ए रॉलेट एक्ट। रॉलेट एक्ट तो क्या है? बिना वकील, बिना दलील का कानून। 27 सूर्य की किरणें की तीव्रता मापने वाले उपकरण को क्या कहा जाता है? सूर्य की किरणें की तीव्रता मापने वाले यंत्र को क्या कहा जाता है? ए पायरोमीटर, बी एक्टिनोमीटर, सी लैक्टोमीटर, डी इनमें से कोई नहीं। 27 का आंसर क्या हो जाएगा? बी एक्टिनोमीटर। सूर्य की किरणें की तीव्रता मापने वाले यंत्र को एक्टिनोमीटर, बी 27। इलाहाबाद स्तंभ शिलालेख को किसने लिखा था? इलाहाबाद स्तंभ शिलालेख को किसने लिखा था? 28 का ऑप्शन ए धर्मपाल, बी समुद्रगुप्त, सी हरिसेन, डी इनमें से कोई नहीं। 28 का सी। 28 का आंसर क्या होगा? सी हरिसेन। 29 के मनियरों का राजकुमार किसे कहा जाता है? मनियरों का राजकुमार किसे कहा जाता है? ऑप्शन ए मोहम्मद बिन तुगलक,
बी मोहम्मद गोरी, सी मोहम्मद बिन कासिम, डी इनमें से कोई नहीं। 29 का आंसर क्या हो जाएगा? मोहम्मद बिन तुगलक, ए। 29 का ए आंसर। 30 का महासागरों का निर्माण किन चट्टानों से हुआ है? ए अवसादी चट्टान, बी बेसाल्टिक चट्टान, सी कायांत्रिक चट्टान, डी इनमें से कोई नहीं। 30 का आंसर क्या हो जाएगा? बी बेसाल्टिक चट्टान। किसे धातुओं का राजा कहा जाता है? किसे धातुओं का राजा कहा जाता है? ऑप्शन ए सोना, बी चांदी, सी तांबा, डी प्लेटिनम। क्या होगा आंसर? 31 का ए सोना। धातुओं का राजा किसे बोला जाता है? सोना को। बलूचिस्तान किस क्षेत्र में स्थित है? ए पाकिस्तान, बी अफगानिस्तान, सी भूटान, डी नेपाल। 32 का आंसर क्या होगा? ए पाकिस्तान। बलूचिस्तान कहाँ पे अवस्थित है? पाकिस्तान में। बंग भंग आंदोलन के समय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? बंग भंग आंदोलन के समय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? पहला ऑप्शन ए मोतीलाल नेहरू, बी सुभाष चंद्र बोस, सी चित्तरंजन दास, डी गोपाल कृष्ण गोखले। 33 का आंसर क्या हो जाएगा? 33 के डी गोपाल कृष्ण गोखले। बंग भंग आंदोलन के समय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? गोपाल कृष्ण गोखले। ऑप्शन डी आंसर। 34 के मद्रास में होम रूल लीग के प्रधान नेता कौन थे? मद्रास में होम रूल लीग के प्रधान नेता कौन थे? ऑप्शन ए सुब्रमण्यम अय्यर, बी बाल गंगाधर तिलक, सी लाजपत राय, डी हरदयाल सिंह। 34 का आंसर क्या हो जाएगा? ए सुब्रमण्यम अय्यर, ए। 34 का आंसर ए। प्रक्षेपास्त्र का विकास किसने किया था? ऑप्शन ए मैक्सिम गोकी, वेकेंट रमन, वनर्स वान बान, होमी जहांगीर भाभा। 35 का आंसर क्या हो जाएगा? सी वर्नस वान बान। 36 सबसे बड़ा कमोडिटी एक्सचेंज कौन सा है? सबसे बड़ा कमोडिटी एक्सचेंज कौन सा है? ऑप्शन ए NCX, बी MCX, सी NMCX, डी इनमें से कोई नहीं। 36 का आंसर क्या हो जाएगा? बी MCX सबसे बड़ा कमोडिटी एक्सचेंज है। सौर सेल बनाने में किस तत्व का प्रयोग किया जाता है? सौर सेल बनाने में किस तत्व का प्रयोग किया जाता है? 37 का ऑप्शन ए सिलिकॉन, बी एल्युमिनियम, सी जर्मेनियम, डी प्लूटोनियम। 37 का आंसर क्या हो जाएगा? ए सिलिकॉन। सौर सेल बनाने में किसका प्रयोग किया जाता है? ए सिलिकॉन का। पीपुल्स डेली समाचार पत्र किस देश से संबंधित है? पीपुल्स डेली समाचार पत्र किस देश से संबंधित है? ऑप्शन ए अमेरिका, बी जापान, सी इराक, डी चीन। 38 का आंसर क्या हो जाएगा? डी चीन से। पीपुल्स डेली समाचार पत्र चीन से संबंधित है। 39 का वेटिंग फॉर महात्मा पुस्तक के लेखक कौन है? ऑप्शन ए भीम साहनी, बी महात्मा गांधी, सी RK नारायण, डी सचिंद्र पाल। 39 का आंसर क्या हो जाएगा? सी RK नारायण। आज इतना ही 39 क्वेश्चन। नेक्स्ट सेट में हम आगे क्वेश्चन अगला देखेंगे। थैंक यू, बाय।